नमस्ते दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल जी वाई जी एजुकेशन यानी ज्ञान यज्ञ गुजरात में आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज के विषय की ओर आज के वीडियो की ओर विषय हिंदी कक्षा पांच कॉमन एंट्रेंस परीक्षा सी एड के जिससे आर टी प्रश्न के सौ क्वेश्चन इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों वीडियो को स्किप के बिना अंत जरूर से देखना जिससे आपको सारे प्रश्न के उत्तर बिना बढ़े ही याद रह जाएंगे सबसे पहले देखेंगे दोस्तों प्रश्न एक रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए हम खाली जगह आगे बढ़ सकते हैं चार ऑप्शन में से सही आंसर लिखना है कैसा किसने कैसी कैसे तो सही आंसर होगा हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं प्रश्न दो गलत जोड़ पहचानिए गलत यानी कि जो सही नहीं है वो फूलगोभी फ्लेवर जो सही है लौकी दूधी वो भी सही है ककड़ी यानी काकड़ी वो भी सही है गलत है सलगम यानी सको मित्रों सलगम यानी क्या अगर आप जानते हैं तो कॉमेंट जोर से लिखना सलगम का गुजराती क्या होता है आगे देखेंगे दोस्तों प्रश्न शब्दों के अर्थ की गलत जोड़ पहचानिए तो चार ऑप्शन में से सही आंसर होगा यानी कि जो गलत है फीकी यानी कि स्वादिष्ट तो देखेंगे पुलाव सब्जी और चावल से बना व्यंजन है चाट चटपटा व्यंजन सरताज यानी कि सर्वश्रेष्ठ जो सही है गलत है वो डी है आगे देखेंगे प्रश्न चार अधूरे वाक्य पूर्ण कीजिए लड़कियां खेल चार ऑप्शन में से सही आंसर है रही है यानी कि लड़कियां खेल रही है आगे है प्रश्न पांच पूर्ण कीजिए हम यानी कि पढ़ते है पढ़ता है पढ़ना पढ़े है वो नहीं आएगा सही आंसर है सी हम पढ़ते हैं आगे है प्रश्न छ खाली जगह सब बच्चे हैं सही आंसर होगा मैं मेरा मैं हम इनमें से सही आंसर कौन सा होगा तो सही आंसर होगा हम यानी कि हम सब बच्चे हैं आगे हैं प्रश्न सात अंक एवं शब्द की गलत जोड़ पहचानिए दोस्तों प्रश्न को बहुत ही समझ कर बढ़ना है गलत जोड़ कहाँ है तो इनमें से गलत कौन सा है तो उनचास उनतीस उनतालीस उन्नीस तो इनमें से गलत है उन्नीस यानी कि डी नंबर है वो गलत है आगे देखेंगे प्रश्न एट प्रश्न आठ गलत वाक्य की जोड़ पहचानिए कि जो गलत है देखेंगे दोस्तों कंप्यूटर धीरे गिनती करता है बैल घास खाता है घोड़ा तेजी से दौड़ता है सैनिक देश की रक्षा करता है यानी कि जो गलत है वो ए है कंप्यूटर धीरे गिनती करता है वो गलत है प्रश्न नौ रेखांकित किया गया शब्द का उपयोग करके रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए रामपुर गांव में हमेशा पानी की कमी रहना यानी कि रहना का उपयोग करके हमें क्रिया लिखनी है रह रहा रहा था रहता रहती रहती थी थी सही आंसर होगा सी कि रामपुर गांव में हमेशा पानी की कमी रहती थी प्रश्न दस रेखांकित किया गया शब्द का उपयोग करके रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए बच्चे तालाब में खाली जगह थे नहाना यानि कि नहाना वाले नहाना वाले नहाते नहा, नहा तो सही आंसर होगा नहाते थे बच्चे तालाब में नहाते थे आगे है दोस्तों प्रश्न ग्यारह पर्यावाची शब्द की गलत जोड़ पहचानिए तो सही आंसर है यानी कि गलत जोड़ जो है वो डी होगा परेशान यानी उत्सुक जो गलत है प्रार्थना यानी उपासना पानी यानी वारी धान यानी अन्न जो सही है आगे देखेंगे दोस्तों प्रश्न बारह विलोम शब्द की गलत जोड़ पहचानिए विलोम यानी कि विरोधी शब्द बड़ा यानी छोटा वो सही है सच यानी झूठ वो भी सही है नेक यानी बेमान वो भी सही है जो गलत है वो पास यानी समेत जो शब्द है जो पर्यायवाची शब्द है प्रश्न तीर पर्यायवाची शब्द की सही जोड़ पहचानिए पर्यायवाची शब्द लिखना है यानी कि सामान शब्द समाधि यानी मजार जो सही है प्रसिद्ध यानी अप्रसिद्ध जो विलम्ब शब्द होगा आज यानी कल वो भी विलोम है माँ बाप वो भी विलोम शब्द है पर्यायवाची शब्द एक ही है, वो है समाधि यानी मजार। आगे है प्रश्न काफिला खाली जगह सही शब्द पसंद कीजिए तो सही आंसर होगा यात्रियों का समूह काफिला यानी यात्रियों का समूह यानी कि ऑप्शन ए आगे है दोस्तों प्रश्न पंद्रह गलत जोड़ पहचानिए देखेंगे ऑप्शन धुआं यानी अगरबत्ती जलधारा यानी हंसते रहना फूल यानी पूजा का प्रतीक पृथ्वी यानी कि पूरा विश्व मेरे ऊपर है तो जो गलत जोड़ है बी जलधारा यानी हंसते रहना वह नहीं है वो गलत शब्द है आगे देखेंगे प्रश्न सो दिए गए संकेत को पहचानिए जो संकेत है वो उसको हमें पहचानना है चार ऑप्शन में से वृताकार रस्ता वो भी नहीं है संक्रा सेतु वो भी नहीं है प्रवेश निषेध वो होगा गाड़ी आगे चलाई वो भी नहीं है तो सही आंसर होगा सी सही आंसर सी होगा प्रश्न सत्तर यह किताब हिरेन खाली जगह है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए यह किताब हिरेन की है तो सही आंसर है डी आगे प्रश्न एटी खाली जगह क्रिकेट खेलता हूँ रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए यानी कि मैं क्रिकेट खेलता हूँ हम क्रिकेट खेलते हैं यह क्रिकेट खेलता हूँ की क्रिकेट खेलता हूँ तो सही आंसर होगा ए यानी कि मैं क्रिकेट खेलता हूँ आगे ही दोस्तों प्रश्न नाइनटीन पानी खाली जगह मगर है स्थान की पूर्ति कीजिए मैं यानी कि उस पर यानी मैं इन पर तो कि पानी में मगर है तो यानी आंसर सही होगा सी पानी में मगर है आगे दोस्तों प्रश्न बीस ये आम के पेड़ है खाली जगह बहुत आम लगे हैं तो रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए यानी कि खाली जगह पुरवानी छे तो चार ऑप्शन आप इनमें वह इन पर तो सही आंसर होगा इन पर ये आम के पेड़ है इन पर बहुत आम लगे है यानी कि सही आंसर है डी आगे देखेंगे दोस्तों प्रश्न 21 वह हाथी है खाली जगह रंग काला है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए तो सही आंसर होगा यह उसका अपना वह चार ऑप्शन में से हमें सही आंसर ढूंढना है तो देखेंगे हम वाक्य पढ़ेंगे वो हाथी है ये रंग काला है वो सही नहीं है वो हाथी है उसका रंग काला है वो सही बनता है यानी कि सही आंसर होगा बी वो हाथी है, उसका रंग काला है। आगे है प्रश्न बाबिस संकेत को पहचानिए स्टॉप तो देखेंगे दोस्तों सही चार ऑप्शन में से सही आंसर कौन सा होगा पहले आंसर पढ़ेंगे आगे रास्ता चौड़ा है और शंकरा सेतु वृताकर रास्ता ठहरिए स्टॉप यानी कि ठहरिए तो सही आंसर होगा डी स्टॉप यानी कि ठहरिए आगे है प्रश्न तेवीस दिए गए संकेत को पहचानिए तो देखेंगे चार ऑप्शन साइकिल निषेध साइकिल चला रही है सिर्फ साइकिल का रास्ता रास्ते पर खतरा तो सही आंसर होगा साइकिल पर निषेध यानी कि साइकिल नहीं चलाना आगे दोस्तों प्रश्न चौबीस नीचे दिए गए शब्दों की गलत जोड़ पहचानिए चार ऑप्शन है देखेंगे तसला यानी तनखोलाम यानी टोपली फावड़ा यानी पावड़ो कड़ाही यानी कड़ाई तो गलत जोड़ यानी कि ए है तसला तसला यानी क्या हिंदी में तसला को गुजराती में क्या कहते हैं अगर आप जानते हो तो कॉमेंट जरूर से लिखना आगे दोस्तों प्रश्न पच्चीस सब्जियों की सही जोड़ कौन सी नहीं है यानी चार ऑप्शन है बैंगन यानी रिंगण मटर यानी वटाना बंद गोभी यानी कोबेज लौकी यानी पालक जो सही नहीं है वो है ऑप्शन डी लौकी दोस्तों लौकी यानी कि उसका गुजराती में क्या बोलते हैं अगर आप जानते हैं तो कॉमेंट से लिखना। आगे की गलत पहचानिए तो फिर से दोस्तों वही करना है फुल यानी फुलेवर करेला यानी करेला टमाटर यानी टमाटा कद्दू यानी काकड़े तो सही नहीं है वो कद्दू यानी काकड़े आगर छ मित्रों प्रश्न सत्यावीस महस खा रहा है प्रश्न वाक्य बनाती तो वक्त करेला शब्द क्यों चार ऑप्शन कैसे कौन तो कब आगे दोस्तों प्रश्न अठावीस दी गए संगीत को पहचानिए चार ऑप्शन है दाई और निकले पीछे मुड़े आगे रास्ता नहीं सीधे चलिए तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी सीधे चलिए आगे है दोस्तों प्रश्न ओगनतीस नीचे दिए गए विकल्प में से क्या नहीं करना चाहिए ऑप्शन देखेंगे अपने शिक्षक का आदर माता पिता का आदर पानी का दुरुपयोग धर्मस्थान पर स्वच्छता तो क्या करना नहीं चाहिए तो पानी का दुरुपयोग करना नहीं चाहिए आगे दोस्तों प्रश्न तीस रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए रसोई घर में मेरी मम्मी खाना चार ऑप्शन दिए गए है आ, बनी रहा है बना रही है बने रहे बन रहा है सही आंसर है बना रही है रसोई घर में मेरी मम्मी खाना बना रही है आगे दोस्तों प्रश्न सभी सब्जियों मेरे बिना अधूरी है, ऐसा कहा चार ऑप्शन है फुल गोभी बंद गोभी यानी आलू। तो सही आंसर होगा आलू। यानी कि आलू ने कहा कि सभी सब्जियों मेरे बिना अधूरी है आगे है दोस्तों प्रश्न बत्तीस हमारे मोहल्ले में हमें खाली जगह फैलानी नहीं चाहिए रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए सही आंसर चार ऑप्शन में हम चुनेंगे सादगी गंदगी तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी गंदगी कि हमारे मोहल्ले में हमें गंदगी फैलानी नहीं चाहिए आगे दोस्तों प्रश्न तैतीस भांजा यानी खाली जगह सही विकल्प पसंद करें मामा का भाई बहन का लड़का बुआ का लड़का मासी का भाई सही आंसर होगा बहन का लड़का आगे दोस्तों प्रश्न चौतीस अभिवादन करना सही लिखना है सत्कार करना आगे चल कर जाना, आगे जाना जाना सुंदर विचार देना यानी कि सही होगा सत्कार करना यानी कि अभिवादन करना आगे दोस्तों प्रश्न पैतीस हम देश की सेवा किस प्रकार से नहीं कर सकते हैं विकल्प पसंद करे सिपाही बनकर किसान बनकर शिक्षक बनकर यानी चोरी का सामान खरीद कर तो दोस्तों सही आंसर है हम देश की सेवा किस प्रकार से नहीं कर सकते यानी कि डी चोरी के सामान खरीद कर हम देश की सेवा नहीं कर सकते आगे देखेंगे दोस्तों प्रश्न छैतीस रेखांकित शब्द का सही वाक्य प्रयोग सुनिए सुंदर यानी कि बाघ में नन्हे फूल खिले हैं बाघ में सुंदर फूल बाघ में बड़े फूल खिले बाघ में फूल खिल खिले हैं है। तो सही आंसर होगा बाघ में सुंदर फूल आगे दोस्तों प्रश्न सैतीस कचरादान यानी कि नीचे આપેલા વિકલ્પોમાંથી સાચો વિકલ્પ શોધીને લખો દો ચાર ઓપ્શન જોઈશું કૂડા ઉઠાનેવાલા કૂડા મે દિયા હુઆદાન એક પ્રકાર કા વાહન કચરા ડાલને કા પાત્ર કૂડાદાન યાની કચરા ડાલને કા પાત્ર યાની કે સહી ઓપ્શન હોગા ડી કૂડાદાન યાની કચરા ડાલને કા પાત્ર આગે દોસ્તો પ્રશ્ન 38 સંકેત કો પહચાનીએ ઓપ્શન હે આગે રસ્તા બંધ હે આગે રસ્તા કુલા હે આગે રસ્તા સંકરા હે आगे रास्ता चौड़ा है तो सही आंसर होगा सी यानी कि आगे रास्ता है लेकिन आगर छे आगर जो प्रश्न महेश ने अपने दोस्त रमेश को सुंदर पक्षी दिखाकर कहा देखो हमारा राष्ट्रीय पक्षी तो वह कौन सा पक्षी होगा तो दोस्तों हम सब जानते हैं कि हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है जी हाँ दोस्तों वही जवाब आ गएगा वही आंसर होगा यानी कि मोर हमारा सही आंसर होगा सी मोर આગે દોસ્તો પ્રશ્ન ચાલીસ વિલોમ શબ્દો જોડ પેલો શહેર યાની ગામી સહી ધરતી યાની આસમાન વો ભી સહી આગે દોસ્તો પ્રશ્ન એકતાલીસ સામાન્ય શબ્દો કી સહી જોડ પહાનીયે મિત્રો સામાન અર્થી શબ્દો ની સાચી જોડ લખવાની છે શીષ યાની जो गलत है उठाता यानी गिराता वह भी गलत है धरती यानी आकाश वो विरोधी शब्द है पेड़ यानी वृक्ष वो सही है यानी कि ऑप्शन डी होगा पेड़ यानी वृक्ष आगे दोस्तों प्रश्न शब्दों की गलत जोड़ पहचानिए यानी कि जो सही नहीं है झील यानी झूला वो गलत है कुचलना यानी दबाना वो सही है बदबू यानी दुर्गंध वो भी सही है क्षमा यानी माफी वो भी सही है गलत यानी कि ए झील यानी झूला आगे दोस्तों प्रश्न तैतालीस सही जोड़ पहचानिए गंगा यानी पर्वत गंगा पर्वत नहीं है वो नदी है हिमालय यानी ग्रंथ हिमालय पर्वत है रामायण यानी यात्रा स्थल वो भी गलत है।, है आगे दोस्तों प्रश्न चौबालीस रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए देखो दरवाजे पर खाली जगह आया कई कैसी कौन कौन तो सही आंसर होगा डी देखो दरवाजे पर कौन आया आगे दोस्तों प्रश्न पैतालीस रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए मैं घर पर खाली जगह हूँ तो दोस्तों प्रश्न छतालीस रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए बच्चे देश की खाली जगह है गान मान पान यानी शान तो हम सब जानते हैं दोस्तों काव्य की पंक्ति है बच्चे देश की शान है यानी कि डी आगे देखेंगे दोस्तों नए प्रश्न की ओर हमारे शरीर के अंग और उसके काम की कौन सी जोड़ सही नहीं है तो चार ऑप्शन में से सही आंसर देखेंगे सी पैर से यानी कि ताली बजाना मित्रों पगे थी ताली बजाड़ी सकिए नहीं सही जो इशू मित्रों आंखों से देखते हैं वो सही है हाथ से बल्ला घुमाते वो भी सही है दांतों से खाना चवान खाना चवाते है वो भी सही है जो मित्रों खोटू छे पैर से ताली बजाना तो हम पैर से नहीं हाथ से ताली बजाते हैं। आगे दोस्तों प्रश्न अड़तालीस शब्दों के अर्थ की गलत जुड़ पहचानिए यानी कि जो सही नहीं है यानी कचरा उपाय यानी तरक्की तरु यानी पेड़ जो सही है गलत है यानी एक पक्षी जो गलत है आगे दे दोस्तों आगर छ मित्रों प्रश्न अड़तालीस शब्दों के अर्थ की गलत जुड़ पहचानिए मित्रों खोटो शब्द क्यों छे लिखवा

बाघ यानी ऑप्शन सही होगा बाघिन आगे दोस्तों चौपन लिंग परिवर्तन कीजिए चूहा यानी सही आंसर होगा चुहिया आगे देखेंगे दोस्तों वचन बदलिए केला यानी सही आंसर होगे केले एक वस्तु हो केला कहवा के घना बदा केड़ा होने केला कही शक आगे दोस्तों प्रश्न छप्पन वचन बदलिए बच्चा लेकिन एक हो तो बाढ़ कहवा ઘણા બધા હોય તો બચ્ચે કહેવાય અને કે ઓપ્શન ડી સહી હોગા આગે દોસ્તો પ્રશ્ન 57 વચન બદલીએ તિતલી અને કે તિતલિયા કા વચન બદલના હૈ તિતલિયા હોગા આગે દોસ્તો નય પ્રશ્ન કે ઓર પ્રશ્ન 58 વર્ણ કો મિલાકર શબ્દ બનાઈએ અને કે સ ર લ તો સહી આન્સર હોગા બી સરળ તો દોસ્તો યે તો બહોત હી આસાન હે મિત્રો આપણ બહુ સરળ છે સ ર અને લ નો ઉપયોગ કરીને સરળ શબ્દ બનશે आगे मित्रों प्रश्न साइट वर्ण को मिलाकर शब्द बनाइए टम टम तो शब्द होगा डी टम टम आगे दोस्तों प्रश्न साइट वर्ण को मिलाकर शब्द बनाइए वर्गत तो सही आंसर होगा डी वर्गत आगे दोस्तों प्रश्न एक सत नीचे दिए गए हिंदी अंक की गुजराती अंक के विकल्प की गलत जोड़ पहचानिए दोस्तों हमें प्रश्न बहुत ही समझ कर है जिससे हमें बोलना हो मित्रों गलत एट्ले खोटी जोड़ कई लखवा તો પ્રશ્ન સી થસે જે ખોટો છે આ આગળ છે મિત્રો 62 નીચે દી ગઈ ગુજરાતી અંકી હિન્દી અંક કે વિકલ્પ કી સહી જોડ પહચાનિએ સાચી જોડ કઈ છે તો મિત્રો જવાબ થસે 29 એટલે કે 29 બસ સાહી હે બીજુ મિત્રો ખોટો છે ઓપ્શન એ બી અને સી એ ખોટો છે આગળ છે મિત્રો 63 નીચે દી ગઈ હિન્દી અંક કી ગુજરાતી અંક કે વિકલ્પ કી ગલત જોડ પહચાનિએ એટલે મિત્રો જે ખોટો છે ગલત એટલે ખોટો तो मित्रों एम ऑप्शन डी थे आगे मित्रों चौसठ नंबर गिनती के अंक और शब्द की गलत जोड़ पहचानिए मित्रों तुम्हारे गिनती एक थी सौ सुधी तैयार कर देवानी छे एटले तुमने बधा प्रश्नों आ आवड़ी जशे तो साचो जवाब छे मित्रों ऑप्शन डी आगळ छे मित्रों प्रश्न पांसठ गिनती के अंक और शब्द की गलत जोड़ पहचानिए ऑप्शन से अठारह अठारह यानी कि सत्रह जो गलत है आगे देखेंगे दोस्तों प्रश्न सासठ

જોઈશું એ ન મ ગ એમાંથી મિત્રો શબ્દ કયો નહીં મળે તો કે કારણ કે લ નો ઉપયોગ અહીં ઉપર લ આપેલો નથી અને નીચે ઓપ્શનમાં લ નો ઉપયોગ કરેલો છે એ નહીં બને નાગ નામ અને ગાજ એ શબ્દ બની શકે છે આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન અડસઠ દીગે વણ કા ઉપયોગ કરકે કોણ સા શબ્દ નહીં બનેગા દ એની કે શબ્દ કયો નહીં બનશે તો મિત્રો સાલ કારણ કે લ નો ઉપયોગ નથી રસ સાત અને ભારૂત એ શબ્દ બનશે

મિત્રો સાચો જવાબ જોઈશું સીતાફળ ટિંડોળા અડવી અને સુરણ તો મિત્રો સાચો જવાબ થશે ચચરેડા એટલે ટિંડોળા આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન છોતેર સહી શબ્દ પહોંચાની શરીફા મિત્રો શરીફા એટલે શું તો કે સીતાફળ કોબીજ ફુદીનો શક્કરટેટી તો સાચો જવાબ થશે શરીફા એટલે સીતાફળ આગળ છે મિત્રો સિત્યોતેર નંબર ગલત મુહાવરે કી જોડ પહોંચાની એટલે મિત્રો ખોટું છે એ આપણે લખીશું तो गदगद होना पुलकित होना वो सही है गले लगाना या प्यार से, से मिलना वो भी सही है नौक छौक करना बीच में बोल उठना वो सही नहीं है उत्तेजित होना यानि होना गुस्से वो भी सही है तो ऑप्शन सी जो गलत है आ गए दोस्तों प्रश्न इतर गलत मुहावरे की जोड़ पहचानिए मित्रों खोटू शू लिखवा नेक रस्ते पर चलना गलत रस्ते पर चलना ऊंचे चढ़ना यानी उन्नति करना કોમલ ભાવ બહાના સુંદર વિચાર પ્રગટ કરના શિષ ઝુકાના એની વિનમ્ર હોના તો મિત્રો ખોટું છે નેક રાસ્તે એટલે ગલત રસ્તા પર ચલવાનું એવું ના થાય બીજું જે ત્રણ ઓપ્શન આપેલા છે ઊંચે ચડના એની ઉન્નતિ કરના કોમલ ભાવ બહાના સુંદર વિચાર પ્રગટ કરના શિષ ઝુકાના વિનમ્ર હોના વો સહી હે જો ગલત હે ઓપ્શન એ હોગા આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન ઓગણ્યાસી નીચેથી ગયે શબ્દો કી ગલત જોડ પહેચાનીએ ખોટું લખવાનું છે મિત્રો કયો ખોટું છે ભાવ અપરાધ યાની ઉપહાર છીલકાો સાચું છે સમીપલાપ એ પણ ખોટું છે સુરાક યાની કાટના એ પણ ખોટું છે સાચું થશે મિત્રો ડી પૂર્ણમાસી જીસ રાત ચાંદ ગોલ હોતા હૈ પૂનમ મિત્રો પૂનમના દિવસે ચંદ્ર સંપૂર્ણ ગોળ હોય છે એટલે કે પૂર્ણમાસી એટલે કે જીસ રાત ચાંદ ગોળ હોતા હૈ જો સાચું છે આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન એક્યાસી નીચે દીગે વિલોમ શબ્દો કી ગલત જોડ પહેચાનીએ વિરોધી શબ્દ લખવાના છે ધરતી યાની ધરા ઉઠાતા યાની ગિરાતા શરૂઆત યાની અંત શહેર યાની ગામ તો મિત્રો ખોટું છે ધરતી અને ધરા જે પર્યાયવાચી શબ્દ છે એટલે કે સામાનાર્થી ઉઠાતા ગિરાતા શરૂઆત અંત શહેર ગામ જો વિલોમ શબ્દ એને વિરોધી શબ્દ છે

शब्दों के अर्थ की गलत जोड़ पहचानिए। हलवा हलवा यानी हल चलाने वाला, वो पहचानी यानी लकड़ी की बनी पादुका का वो भी सही है मित्रों खोटू हलवा यानी कि हल चलाने वाला ऑप्शन डी खोटो आगे मित्रों प्रश्न अठिया विशेषण पहचानिए नीचे वक्य वाँची विशेषण ओखो मनोज ने बड़ा सेब खाया तो मित्रों विशेषण शू थे तो के बड़ा खाया मनोज गाजर तो सही आंसर होगा बड़ा यानी कि मनोज ने बड़ा सेब खाया मित्रों ये विशेषण से सफरजन केव मोटू तो ये विशेषण थे नाम अर्थ में वारो कर तो शब्द विशेषण कहवा जो ये मित्रों निव्या विशेषण पहचानिए नीचे वाक्य वाँची विशेषण ओखो गिलास में थोड़ा दूध है तो दूध के थोड़ू बधु तो साचो जवाब थे सी थोड़ा यानी कि दूध थोड़ा विशेषणार विशेषण कहवाणु विशेषण शकरकंद है शकरकंद तो कैसा तो मीठा एकाणु नंबर सही जोड़ मिलाइए तो मित्रों से सच्चा बालक कहानी है हम भारत की शान है निबंध है आ, जीवन प्रसंग है भरत मिलाप एकांकी है

स्वच्छता वो निबंध है खोटू छे मित्रों ऑप्शन सी खरगोश और हाथी कहानी नहीं है आगे दोस्तों प्रश्नताणु वाक्य का सही क्रम पहचानिए नीचे सा क्रम में गोटवाना विद्यालय सरस्वती का नाम पाठशाला हमारी है तो मित्रों साचो जवाब थे हमारी पाठशाला का नाम सरस्वती विद्यालय है आगे देखेंगे दोस्तों नए प्रश्न की और प्रश्न चौराणु वाक्य का सही क्रम पहचानिए नीचे अपला वाक्य ने साचा क्रम में गोटवो कक्षा में पढ़ता है मैं चौथी तो मित्रों आज साचो अपने विचारी तो पिछड़ी सकिए सही आंसर होगा बी मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूँ आगे देखेंगे दोस्तों 95 प्रश्न वाक्य का सही क्रम पहचानिए नीचे वाक्य ने साचा क्रम में गोठो चारों ओर था रहा बरस पानी तो साचो जवाब मित्रों से ऑप्शन डी चारों ओर पानी बरस रहा था आगे छ मित्रों प्रश्न सत्ताणु इकतालीस को हिंदी में पहचानिए એટલે એક તાલે લખેલો છે મિત્રો તો જવાબ છે એકતાલીસ યાની કે ઓપ્શન સી આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન સત્તાણું અડતીસ કો હિન્દી મેં પહેચાનીએ તો અડતીસ કઈ રીતે લખા તો ઓપ્શન ડી એ આપણો સાચો જવાબ છે આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન અઠ્ઠાણું જોઈએ મિત્રો છેતાલીસ કો હિન્દી મેં પહેચાનીએ છેતાલીસ ને કઈ રીતે લખાય તો હિન્દી માં એને છિયાલીસ કહેવાય ઓપ્શન સી તો મિત્રો ગિનતી તમારે જરૂરથી તૈયાર કરવાની રહેશે એકથી સો સુધી એટલે તમને આ પ્રશ્ન વાંચ્યા વગર યાદ રહી જશે આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન સત્તાણું આડત્રીસ કો હિન્દી મેં પહેચાણીએ મિત્રો આડત્રીસ ને હિન્દીમાં શું કહેવાય જવાબ છે ઓપ્શન ડી અડતીસ આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન અઠ્ઠાણું છેતાલીસ કો હિન્દી મેં પહેચાણીએ અને કે ઓપ્શન સી હોગા છિયાલીસ છેતાલીસ યાની છિયાલીસ જોઈશું મિત્રો આગળ નવ્વાણું સાડત્રીસ કો હિન્દી મેં પહેચાણીએ સાડત્રીસ શું કહેવાય જવાબ થશે સાહીસ મિત્રો જો તમને ગિનતી આવડતી હશે તો આ પ્રશ્નનો જવાબ તમે સરળતાથી લખી શકો છો આગળ છે મિત્રો પ્રશ્ન કે ક્રમ અનુસાર સહી ક્રમ પહાણીએ તો મિત્રો સાચો જવાબ થશે એ કૃષિ કેન્દ્ર કેતકી અને કેદી મિત્રો જો તમને હિન્દી વર્ણમાલા આવડતી હોય તો આ પણ તમે સરળતાથી લખી શકો છો મિત્રો આજનો વિડીયો અહીં પૂરો થાય છે તમામ વિષયની પ્રશ્ન બેંક આપણી ચેનલમાં જોવા મળશે તો મિત્રો વિડીયોને વધુમાં વધુ તમારા મિત્રો સુધી શેર કરજો અને આનો લાભ વધુમાં વધુ તમે મેળવજો જો મિત્રો તમે સીએટ પરીક્ષામાં મેરિટમાં આવી ગયા છો તો તમને દર વર્ષે છ આ બાર સુધી વીસ હજાર રૂપિયાની સહાય મળશે તો મિત્રો તૈયારી કરો અને તમે આ પરીક્ષામાં સફળતા મેળવો એ એવી શુભેચ્છા જય હિન્દ જય ભારત